अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल हकीम अली में। दोस्तों, आज एक ज़बरदस्त नुस्खे और एक खूबसूरत सी वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। प्यारे दोस्तों, काफ़ी लोगों का मेरे पास कमेंट आ रहा था कि हकीम साहब, हमारा गले में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है और हमें बहुत ही ज़्यादा कफ बनता है, जिसकी वजह से हमारे गले में सूजन आ जाती है, गले में खिचखिच होती है, हमें सही तरीके से बोला नहीं जाता है, हमारा गला बहुत ही ज़्यादा दुखता है। सर्दियों में ज़ुकाम की शिकायत हो जाती है कि उनको कोल्ड हो जाता है। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी रेमेडी बताऊंगा, एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा जिसके इस्तेमाल से अगर आपके गले में कई साल पुराना कफ है, आपने डॉक्टरों की दवाइयाँ खाई है, महंगी महंगी एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया है, लेकिन आपको फिर भी आराम नहीं होता। प्यारे दोस्तों, ये जो नुस्खा है आप एक बार आजमा कर ज़रूर देख लेना, क्योंकि ये जो नुस्खा है एक बार में ही आपको इंशाल्लाह ज़रूर फ़ायदा देगा। अगर आपको ज़ुकाम बहुत टाइम से है, या आपके गले में खिचखिच रहती है, या आपके गले में सूजन है, या आपके गले में कोई भी ऐसी दिक्कत है जिसकी वजह से आप परेशान रहते हैं, क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जब वो मोबाइल पर बात करते हैं तो उनका गला जाम हो जाता है, जिसकी वजह से वो उसे पहले साफ़ करते हैं और जिसकी वजह से उनके जो अंदर सूजन आ जाती है, स्वेलिंग आ जाती है, जिसकी वजह से उनको बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। तो प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको जो रेमेडी बताऊंगा ये बहुत ही आसान रेमेडी है, आपके किचन में मौजूद है। आप कोई भी महंगी दवाई का इस्तेमाल ना करें, आप किसी डॉक्टर को ना दिखाएं, बस सिर्फ आपको जो मैं चीज़ें बताऊंगा आपको वो चीज़ें इस्तेमाल कर लेनी है। प्यारे दोस्तों, इस घरेलू नुस्खे में आपको जो इस्तेमाल करना है, इसमें आपको 3 चीज़ें लेनी है। आपको 1 गिलास पानी लेना है, दूसरी चीज़ आपको 1 चम्मच हल्दी पाउडर लेना है, और तीसरी चीज़ जो इसमें आपको लेना है वो है 1 नींबू। प्यारे दोस्तों, ये 3 चीज़ें आपको लेनी है। अब नुस्खा आपको कैसे तैयार करना है, उसके लिए आपको एक बाउल लेकर उसमें 1 गिलास पानी डालकर उसे गर्म करना है। जब ये हल्का गर्म हो जाता है तो इसमें आपको 1 चम्मच हल्दी पाउडर डाल देना है। प्यारे दोस्तों, अगर हो सके तो आप हल्दी पाउडर घर का बनाया हुआ ही इस्तेमाल करें, क्योंकि बाज़ार में जो हल्दी पाउडर मिलते हैं वो काफ़ी फेक होते हैं, उसमें मिलावट बहुत ही ज़्यादा होती है। तो प्यारे दोस्तों, इसमें आपको 1 चम्मच हल्दी पाउडर मिला देना है और उसके बाद आपको इसे चलाते रहना है। कम से कम 5 से 6 मिनट तक आपको इसे गर्म करना है, और जब इसमें उबाल आ जाता है तो आपको इसे उतार लेना है, और उसके बाद इसमें आपको 10 से 12 बूंद नींबू की डाल देनी है। प्यारे दोस्तों, इसमें आपको 10 से 12 बूंद नींबू की डाल देनी है, और उसके बाद आपको इसे छान कर इस्तेमाल कर लेना है। प्यारे दोस्तों, आपको 1 गिलास में से छानना है और हल्का गर्म ही आपको इसे चाय की तरह पी लेना है। प्यारे दोस्तों, जैसे चाय पीते हैं आपको हल्का हल्का, आपको जितना भी टाइम लगता है, आपको 10 मिनट लगती हैं इसे पीने में, या आपको 15 मिनट लगती हैं, 20 मिनट लगती हैं, आपको उतने टाइम ही आपको इसे पीना है। आपको ये नहीं सोचना कि आपको एकदम से इसको पी जाएं। आपको चाय की तरह कम से कम 10 से 15 मिनट तक आपको इस नुस्खे को पीना है। इंशाल्लाह ये जो नुस्खा है, काफ़ी पुराने से पुराना ज़ुकाम हो, या काफ़ी पुराने से पुरानी कफ़ हो, या आपके गले में खिचखिच हो, बोलने में दिक्कत होती हो, इस्तेमाल से ही आपकी जो ये दिक्कत है इंशाल्लाह ज़रूर ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपको इस नुस्खे के बारे में कुछ मालूमात करनी है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। इंशाल्लाह मैं आपके हर एक कमेंट का ज़रूर जवाब दूंगा। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें।